हेलो फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर पीएस तिवारी, आप सभी का स्वागत है। आज हम चर्चा करेंगे कॉमन कोल्ड के बारे में। यह क्या होता है, यह कैसे होता है, इसका सिम्टम्स क्या है और इसका होम्योपैथी में ट्रीटमेंट क्या है। चलिए शुरू करते हैं। वीडियो देखने के पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। दोस्तों, सबसे पहले हमें समझेंगे कि कॉमन कोल्ड क्या होता है। कॉमन कोल्ड एक कंटेजियस अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन है जो कि कई तरह के वायरस से होता है। ये किसी को भी हो सकता है, चाहे वो बच्चे हों या एडल्ट हों। कॉमन कोल्ड कंटेजियस होता है, इसका मतलब यह है बड़ी आसानी से एक आदमी से दूसरे आदमी में फैल जाता है। जैसा कि जिसको कॉमन कोल्ड हो गया है, अगर वो अपनी नाक जो है साफ करता है और बिना अपना हाथ धोए वो दूसरे अपने बगल की चीज़ों को छू लेता है, फिर जब आप उस चीज़ों के कांटेक्ट में आते हैं तो आपको भी जो है इन्फेक्शन होने का चांस बढ़ जाता है। या जिसको इन्फेक्शन हो चुका है, आप उसके पास जाकर बात करते हैं बहुत करीब से, तो आप भी इन्फेक्शन के दायरे में आ सकते हैं। दोस्तों, कॉमन कोल्ड बच्चों में ज़्यादा होता है। बच्चे जो है बड़े आसानी से इसके चपेट में आ जाते हैं और वो बच्चे जल्दी चपेट में आते हैं जिनका इम्यून सिस्टम कमज़ोर है, वीक है, उनको भी कॉमन कोल्ड बड़ी आसानी से हो जाता है। दोस्तों, अगर आप जो है कॉमन कोल्ड के इन्फेक्शन से बचना चाहते हैं, आप जो है दूरी बना कर रखें। जिनको कॉमन कोल्ड हो चुका है, जिनको सर्दी हो चुकी है, उनसे आप दूरी बना कर रखें। इन्फेक्टेड पर्सन के पास बहुत ज़्यादा पास में जाकर उससे नज़दीक से बात न करें। भले ही आपका वो भाई हो, भले ही आपका दोस्त हो, उसके पास नज़दीक से बात न करें। तो दोस्तों, इन्फेक्टेड पर्सन को आप यह सलाह दें, आप यह एडवाइस दें कि खांसते समय या छींकने के समय आप अपने मुंह को टॉवल से जो है ढक कर रखें। इस तरह से आप अपने आप को कॉमन कोल्ड के इन्फेक्शन से बचा सकते हैं। आइए अब समझते हैं कि कॉमन कोल्ड का कारण क्या है। कॉमन कोल्ड का कारण जो है कई तरह के वायरस है, लेकिन मैं इसके डिटेल में नहीं जा रहा हूँ। तो दोस्तों, आइए समझते हैं कि कॉमन कोल्ड का सिम्टम्स क्या है, इसका लक्षण क्या है। पहला लक्षण है स्नीजिंग। आपको छींक आएगी, आप छींक से परेशान हो जाएंगे, छींक आएगी, छींक पर छींक आती रहेगी, तो इसका पहला सिम्टम है छींक आना। इसका दूसरा सिम्टम है जो है आंख से पानी आना। आंख में आपको हमेशा पानी भरा रहता है, माने जिसको वाटरी आई कहते हैं। इसका अगला सिम्टम है शोर थोड़, गले में जो है गले में खराश रहती है। इसके बाद जो है आपको फीवर भी हो सकता है, माथा में दर्द भी हो सकता है, कान में दर्द हो सकता है, शरीर में दर्द हो सकता है, तो आपकी भूख खत्म हो सकती है, भूख मर जाती है। आप जो हमेशा टायर्ड फील करते हैं, हमेशा थका थका मालूम करते हैं, किसी काम में मन नहीं लगता है, कफ निकलता है, नाक बहती है। ये सब जो है आपको कॉमन कोल्ड के लक्षण है। तो दोस्तों, अगर आपको ये सब सिम्टम दिख रहे हैं तो आप जो है अलर्ट हो जाइए और अपना इलाज कीजिए। होम्योपैथिक में बहुत अच्छी दवा है, जिसको आप अगर टाइम से खाते हैं और लगातार खाते हैं तो आपका प्रॉब्लम जो है इससे ठीक हो जाएगा। अब मैं कुछ दवाइयाँ बता रहा हूँ, आपको जो सब दवाई नहीं खाना है, अब बस आपको वही दवाई खाना है जिसका सिम्टम आपसे मैच करे। मैं एक बात और क्लियर करना चाहता हूँ दोस्तों, कि मैं जो दवाई बताता हूँ डाइल्यूशन में, आप उसको ऐसे मुँह में डालीजिए और जो मदर टीचर बताता हूँ उसको थोड़े पानी के साथ लेना है। तो दोस्तों, इसकी पहली दवाई है एकोनाइट 30। इसमें क्या होता है कि सर्दी आपको अचानक लग गई है, अर्ली स्टेज है, और वो भी अगर इसका कारण अगर ठंडी हवा से सर्दी लग गई है, जैसे ठंडी के मौसम में या बरसात के मौसम में सर्दी लग गई है, ठंडा लग गया है, तो आप एकोनाइट 30 जो है दिन में 3 बार लीजिए, सर्दी से आपको आराम मिलेगा। दोस्तों, उसकी अगली दवाई है एलियम सेपा 30। जिससे आपको आँख से पानी निकलता है, नाक से पानी निकलता है, तो ये तो नॉर्मल बात हो गई। लेकिन एलियम सेपा में क्या जो है पानी जो निकलता है आपको जो है नाक से, तो ये सब जो है आपके हॉर्स जो है यहाँ ये सब और नाक के कोने जो है, माने इसका पानी इतना तेज होता है, ये जो है छिल जाता है। तो अगर ऐसा सिम्टम मिले तो आप एलियम सेपा 30 दिन में 2 बार करके 3 बार करके ले लीजिए, आपकी सर्दी तुरंत ठीक हो जाएगी। दोस्तों, उसकी अगली दवाई है आर्सेनिक 30। अगर जो है आपको आंख से पानी निकले या नाक से पानी निकले, आपको बेचैन कर दे, वो कमजोरी लगे, और ज़्यादातर इसकी सर्दी जो है मिड डे और मिड नाइट में एग्रीवेशन होता है, दोपहर में सर्दी बढ़ गई या रात में सर्दी बढ़ गई, इसका जो पानी निकलता है बर्निंग रहता है, आपकी आँख में या नाक में जलन रहती है, तो आप ऐसे सिम्टम पर जो है आर्सेनिक एल्बम 30 दिन में 3 बार करके दे लीजिए, 2-3 दिन दे लीजिए, आपकी सर्दी तुरंत आराम हो जाएगी। अगली दवाई है इफ्रेसिया 30 जो है ये अक्सर जो है गर्मी के महीनों में अगर सर्दी होती है तब दिया जाता है। आँख में खजूर होती है, आँख लाल हो जाती है, अगर पानी एक्रिड है तो आप इफ्रेसिया लीजिए, और पानी अगर एक्रिड है नाक से तो आप जो एलियम सेपा लीजिए। इफ्रेसिया 30 4 बूंद करके दे लीजिए, तो आपकी सर्दी ठीक हो जाएगी, आपकी आँख से जो पानी निकलता है एक्रिड वो भी ठीक हो जाएगा आपका। दोस्तों, इसकी अगली दवाई है कलकिरिया कर्व 30। अगर मौसम चेंज हो रहा है,
कोई भी मौसम हो, अगर चेंज ऑफ वेदर से आपको सर्दी हो गई है और नाक हमेशा ऐसे करते हैं जो है, तो आप जो है क्रिया कप 30 दिन में 2 बार सुबह शाम करके दे लीजिए, आपकी सर्दी ठीक हो जाएगी। दोस्तों उसकी अगली दवाई है हाइड्रेस्टिस 30। अगर जो है आपकी सर्दी पक गई है, नाक से अगर गाढ़ा गाढ़ा निकलता, पानी नहीं गाढ़ा गाढ़ा निकलता है, जो कि आपके गले में इरिटेशन होता है और सर्दी गाढ़ी निकलती है, तो आप हाइड्रेस्टिस 30 जो है 4-4 बूंद करके दिन में 3 बार ले लीजिए, आपकी सर्दी जो है और जो गले में खराश टाइप होती है वो भी ठीक हो जाएगा। दोस्तों उसकी दवाई तो बहुत है सर्दी की, हम जहाँ तक हो रहा है आपको बता दे रहे हैं, लेकिन जितना बता दिए हैं उसी में आपका सिम्टम मिल जाएगा, तो आप दवाई दे लीजिए। तो दोस्तों अगली दवाई है काली बैकुरम का सिम्टम जो है वो तार की तरह रहता है। अगर आपकी सर्दी नाक में हो गई है और नाक से कोई मतलब नहीं, सर्दी हो गई है, नाक एकदम बलगम से भरा हुआ है और आप नाक साफ करते हैं तो नाक का सब पोर्शन गिर जाता है, लेकिन उसको आप जो है आपको हाथ से छुड़ाना पड़ता है, माने एक तार जो है आपको दिखाई देगा पूरा, ये सिम्टम है। तो आप काली बैकुरम 30 दिन में 2 बार 3 बार ले लीजिए, आपको आराम हो जाएगा टोटली। दोस्तों अगली दवाई है काली आयोड 30। अगर आपको सर्दी है, सर्दी के साथ में आपको जो है बेस ऑफ द नोज, अगर यहाँ पर दर्द होता है आपको, ये तो एपेक्स हो गया, बेस यहाँ पर अगर यहाँ पर दर्द रहे, आपको दबाने से दर्द रहे, तो आप काली आयोड 30 4-4 बूंद करके दिन में 3 बार ले लीजिए, आपकी जो सर्दी ठीक हो जाएगी। दोस्तों उसकी अगली दवाई है काली मूर। जैसे आपको कान में आवाज़ आती है, जनरल आवाज़ आती है जिसको टिनिटस बोलते हैं, तब भी आपको काली मूर लेनी है। अगर जो है क्रैकिंग साउंड आता है कान में कोई खट करे, कान में सर्दी है, आपको कान में क्रैकिंग साउंड अगर आए, तो आप काली मूर 30 4-4 बूंद करके जो है ले लीजिए। और नहीं तो काली मूर बायोकेमिक में आती है, काली मूर 6x 4-4 गोली दिन में 3 बार ले लीजिए, आपके कान में जो आवाज आती है क्रैकिंग साउंड, ये आपका ठीक हो जाएगा। दोस्तों उसकी अगली दवाई है कैमोमिला का एक बहुत अच्छा सिम्टम है, एक यूनिक सिम्टम है कि अगर आपको सर्दी है, आपको रात में नींद नहीं आती है, माने सर्दी से आपकी नींद डिस्टर्ब हो गई है, तो आप जो कैमोमिला 30 दे लीजिए दिन में 3 बार 4-4 बूंद करके, आपको आराम हो जाएगा, आपको नींद आने लगेगी, सर्दी आपका ठीक हो जाएगा। दोस्तों उसकी अगली दवाई है ब्राउनिया 30। इसमें क्या है, इसमें जो है आपको सर्दी लगेगी, साथ में जो है जो आप नाक साफ करेंगे तो आपको हेडेक हो जाएगा, माने सर्दी से खांसी से हेड का पूरा संबंध रहता है। अगर हेड में दिक्कत है, सिर दर्द है, तो आप ब्राउनिया दे लीजिए 30 पाउंड की, दिन में 3 बार दे लीजिए, आपका सर्दी आराम हो जाएगा, आपका हेडेक भी ठीक हो जाएगा। तो दोस्तों उसकी अगली दवाई है कैम्फर 30 पाउंड की, एक दवाई घर में रखने की चीज़ है। ये जो है फर्स्ट स्टेज ऑफ कोल्ड, अगर सर्दी की शुरुआत है और उसके साथ में आपको थोड़ा ठंडी लगे और छींक आए, बस यही सिम्टम है, अगर ऐसा सिम्टम है तो आप जो है कैम्फर ले लीजिए, मदर टिंचर, या जो है 30 पाउंड की 4-4 बूंद करके और मदर टिंचर 3-4 बूंद करके पानी में डालकर ले लीजिए, तो आपकी सर्दी आराम हो जाएगी। दोस्तों उसकी अगली दवाई है कास्टिकम को आप तब लेनी है जब सर्दी के साथ में आपका गला बैठ गया है। सर्दी तो नाक में है, लेकिन आपको गले में दिक्कत हो गई है, गला बैठ गया है, कास्टिकम ले लीजिए 30 पाउंड की, 2-3 खुराक ले लीजिए, आपका जो है गला खुल जाएगा और सर्दी भी ठीक हो जाएगी। दोस्तों अगली दवाई है और अंतिम दवाई है रस्टक्स और डल कमरा। तो पहली दवाई रस्टक्स है, अगर आप पानी में भीग गए हैं और आपको सर्दी हो गई है, तो आप जो है पानी में भीग गए, सर्दी हो गई, आप घर में आइए, तुरंत रस्टक्स खा लीजिए, आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। और अगर पानी में नहीं भीजे हैं और बरसात का मौसम है, मौसम ठंडा है, उस समय आपको सर्दी लग गई है, तो आप उस समय डल कमरा 200 या डल कमरा 30 दे लीजिए, आपको आराम हो जाएगा। तो दोस्तों आज मैंने आपको कॉमन कोल्ड के विषय में बहुत सारी दवाई बताई, जो सिम्टम आपसे मैच करे आप उस दवा को खा लीजिए। फिर भी कोई डाउट हो या प्रॉपर कंसल्टेशन चाहते हैं तो आप हमको व्हाट्सएप पर मैसेज कीजिए। प्रॉपर कंसल्टेशन की पूरी जानकारी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। आपको कॉल नहीं करना है, सिर्फ व्हाट्सएप पर मैसेज करना है। आशा है आपको हमारा वीडियो आज का पसंद आया होगा, और पसंद नहीं आया हो तो पसंद कर लीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर आपने हमारा चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब कर लीजिए। हमारा एक और चैनल है इंग्लिश में जिसका नाम है वर्ड ऑफ होम्योपैथी, उसको भी लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। तब तक मिलते हैं ऐसे ही किसी अच्छे वीडियो में। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।